خصوصاً مجھے جو انٹر اسکول انٹر کالج کالج کے اندر اسکول کے اندر جو ٹورنمنٹ ہوتا ہے آپ باور کر لیں کہ مجھے پتہ نہیں یہ 70 کی دہائی میں میں کیا مری آباد اسکول میں ہم پڑھتے تھے تو ہمارے ساتھ کوئی گراؤنڈ نہیں ہوتا تھا جب میچز ہوتے تھے فائنل میچ ہم یزدان خان اسکول کے کارنر کو جو ہے اسے گراؤنڈ تعین کرتے تھے اور ساتھ ہی وہاں پہ کچھ پلیئر جو کھیلتے تھے پھر ہم کہتے تھے کہ فلاں اچھا پلیئر ہے دوسرا یہ ساری چیزیں یقیناً یہاں پہ کوٹیشن بھی آپ لوگوں نے دیے ہوئے کھیل کھیلنے سے بچت ذہن ہوتا ہے میں کچھ دنوں پہلے جو ہے مطلب پوائنٹ آف ویو تھا میرا میں نے کہا سابقہ 40 سالوں سے جس بدبختی کا ہم شکار رہے ہیں جس طرح سے یہاں پہ انتہا پسندی یہاں پہ ایکسٹریمزم فنڈامنٹلزم یہاں پہ علیحدگی پسند اس طرح کی جو ہے موومنٹ یہاں پہ چلی کہ آپ سب کے سامنے ہے کہ ہماری یوتھ کے ذہنوں کو آلودہ کیا گیا ہماری یوتھ کے ذہنوں کو تباہ و برباد کیا گیا بجائے ہم جو ہے مطلب آج نئے دور میں نیو انفارمیشن ٹیکنالوجی میں آرٹیفیشیل جو ہے انٹیلیجنس میں دنیا کہاں پہ جا پہنچا ہے اور ہم کہاں پہ ہماری یوتھ کہاں پہ ہے تو اس کے وسیع تاریخ یقینی طور پر آپ سارے سب کے سامنے ہیں کہ جس طرح سے یہاں پہ مذہبی انتہا پسندی کو یہاں پہ یعنی میں کوٹ کرتا ہوں لیکن وہاں پہ اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ میں کوئی غلط اس میں وہ چاہوں میں نے اس نے کہا کہ میرے علاقے میں 70 کے قریب امام بارگاہ ہے مساجد ہونے چاہیے ہم عقیدتی لوگوں کے عقیدہ ہے ہمارا امام بارگاہ ہونا چاہیے مساجد ہونا چاہیے لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسرے جو ہماری یوتھ کی ایکٹیویٹیز کے لیے ان کی جو ہے مطلب فنون لطیفوں کے لیے شعر و ادب کے لیے مصوری کے لیے تقریری مقابلے کے لیے کلچرل شو کے لیے اسٹیج ڈرامہ یہ ساری چیزیں ضروری ہے جہاں پہ آپ کے ساتھ آپ کے عقیدے کے لیے مساجد ہونا چاہیے ساتھ ہی ساتھ آپ کے لیے کلچرل ایکٹیویٹیز بچوں کے لیے بھی ہونا چاہیے لیکن چونکہ پالیسی آپ ایک ایسی غلط پالیسی یہاں پہ رہی ہے ہماری سابقوں حکمرانوں کی بھی غلط پالیسی رہی ہے کہ یہاں پہ ہم نے پروموٹ کیا کس چیز کو تعصب کو نفرت کو مذہبی تعصب قومی تعصب ان چیزوں کو یہاں پہ پروموٹ کیا گیا دانستہ طور پر اس صوبے کو جو ہے اس ملک کو اس جس بےدرتی سے ہماری یوتھ کو جو ہے مطلب اسپوائل کیا گیا ہماری یوتھ کیا بنے ہماری یوتھ کیا وہ جو خودکش کون ہے کوئی 80 سال کا آدمی تو خودکش نہیں کر رہے یوتھ ہی کر رہے ہیں نا تو یوتھ کے لیے جب آپ کے پاس ان کی ایک مثبت سرگرمیوں کے لیے آپ کے پاس کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوگا یقینی طور پر وہ تڑوں پر بیٹھ کر کہیں اور بیٹھ کر ان کی ذہن جو ہے کس طرف جائیں گے وہ ذہنی طور پر مفلوج ہوں گے مینٹل ڈس آرڈر کا شکار ہوگا سائیکولوجیکل بہت سارے پرابلم کریٹ ہوں گے بیٹھا عالی میں آپ کو معلوم ہے عالی میں یعنی ہماری کمیونٹی میں جو ہمیں انتہائی میچیور کمیونٹی کہتے ہیں اس سوسائٹی میں یہاں پہ بلوچستان میں بیٹے نے باپ کو مارا یعنی باپ تھکا ماندہ ایران سے سفر دے کر کے آپ کے اسی 100 گز کے فاصلے پہ 45 کے 100 گز کے فاصلے پہ تو کیا اس یوتھ کا کیا قصور ہے اسے ماحول اسی طرح ملا تھا اس لیے یہ انتہائی ضروری بھی ہے ہمارے لیے بھی آپ کے لیے بھی کہ ہم اپنے یوتھ کو جو ہے موبلائز کریں آپ پاور کر لیں یوتھ کی ٹیم جو ہے مطلب یہاں پہ سمٹ کے حوالے سے آل تقریباً مختلف 33 ممالک کے یوتھس یہاں پہ ابھی کوئٹہ میں ہے کل رات ان کا پروگرام تھا آج رات بھی ہم نے ان کو جو ہے مطلب وہاں پہ انوائٹ کیا سرینا ہوٹل میں تقریباً 31 ممالک سے لوگ آئے ہوئے یوتھ آئے ہوئے امریکن رشین یوتھ چائنیز نیپال بھوٹان مختلف ممالک کے جو ہے افغانستان یوتھ کل رات میں ان سے ملا بھی ہوں میری انٹریکشن ان سے ہوئی آپ پاور کر لیں کہ وہ یوتھ اور ہماری یوتھ میں بہت زیادہ فرق ہے جو سوالات وہ اٹھا رہے تھے وہاں پہ وہ سوالات آپ پاور کر لیں کہ ہماری یوتھ کے ذہنوں میں نہیں ہے یعنی سی پے کے حوالے سے یہاں پہ کلچرل ایکٹیویٹیز کے حوالے سے یہاں پہ پاکستان اور چائنا کے حوالے سے وہ سوالات اٹھا رہے تھے کہ ہم یہ سمجھ رہے کہ یہ ان کو جو ہے ان کو دیکھ لیں کہ انہیں وہاں پہ بیٹھے ہوئے امریکہ میں یا برازیل سے آئے ہوئے
वो यूथ और हमारी यूथ को उसी तरह जाना है, उसी तरह स्पीड में जाना है। और मेरा एक ईमान है कि जिस कौम के यूथ जिंदा होगा, जिस कौम के यूथ हरकत में होंगे, जिसके कौम के यूथ में पोटेंशियल होगा, जिस कौम के यूथ को हम सही पटरी में डालेंगे, वो कौम हमेशा तरक्की के मनाजिर तय करेगी। आज जितने भी तरक्की दुनिया में आप देख रहे हैं, चाइना की तरक्की, चाइना को तो अफ्यूम में लगाया हुआ था, सारे अफ्यूम पीने वाले लोग थे, लेकिन आज चाइना जिस भी तरक्की में पहुंचे, बेशक विजन उनके बड़ों का था, लेकिन यूथ ने जो काम किया है वो आज दुनिया की दूसरी या पहली या दूसरी ताकत, इकोनॉमिकली ताकत बनते जा रहे हैं। और शायद आने वाले दिनों में आप देखेंगे पूरी दुनिया में जो है मतलब उनकी इकोनॉमी का राज होगा, सब चाइनीज का राज होगा। तो ये सारा उनकी यूथ की वजह से, तो हमारी कोशिश भी होनी चाहिए, हम सब की कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने माशरे को एक साफ शफाफ, एक शाइस्ता माशरा, एक मेच्योर माशरा, एक वेल अवेयर माशरा, एक एडवांस मॉडर्न लिबरल माशरा बनाने के लिए हम सब की जिम्मेदारी ये है। लेकिन यहाँ पे हुआ हमारे साथ जो नाइंसाफी हमारी यूथ के हवाले से हुआ, हम भी डटे रहे, ये मैं बिल्कुल वाजे तौर पर कहूँगा कि हम भी डटे रहे। हमने कहा जहाँ पे यहाँ पे जिस किसी सुन्नी को यहाँ पे मारा गया, अफवाहें ये फैलाए जा रहे थे कि मरियाबाद की तरफ प्रिंस रोड में शरूदी के बेटे को, मौलाना शरूदी के बेटे को मारा गया। अब बावर कर ले कहते हैं बात सच है, वो मरियाबाद की तरफ भाग गया, प्रिंस रोड देख ले मरियाबाद देख ले, रास्ते में क्या है ऊपर आते हुए, मतलब क्या था, एक सोचे स्कीम, स्कीम के तहत, सोचे समझे स्कीम के तहत यहाँ पे हमें फिरका वाराना दहशतगर्दी की तरफ ले जा रहे थे। उनकी कोशिश थी कि हजारे भी किसी और को मारे, एक मासूम मनोज को मैं क्यों मारता, किस लिए मारू, जो मारने वाले वो हुकूमत की जिम्मेदारी है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की जिम्मेदारी है कि जाकर पकड़े, मैं तो टैक्सेस देता हूँ, मैं क्यों मारूँ। लेकिन कोशिश ये की जा रही थी कि इस माशरे को, पूरे माशरे को एक ऐसे आलूदा, एक ना ख़त्म होने वाली दुश्मनी की तरफ ले जा रहे थे कि अल्लाह ताला का लाख लाख करम है कि हमारी इस्तकामत से, आप लोगों की विजन से, हम सब की विजन से हमने उस पर काबू पा लिया। वरना एक बहुत बड़ी साजिश थी, कभी अगर मेरे साथ कोई बहस करना चाहे फिर मैं प्रूफ के साथ कह सकता हूँ कि यहाँ पे क्या खिलवाड़ करने जा रहे थे। ये बहुत सारी चीज़ें हमें मालूम है, अगर कोई इस हवाले से वो कहते हैं मैं अब सब कुछ मालूम है, क्या कहाँ से क्या होने जा रहे थे, हमारे अंदर से भी हो रहे थे, कोशिश ये की जा रही थी, बहुत सारे पूछ रहे थे, मैं उसको नहीं पढ़ना चाहता हूँ, एक लंबी सी बहस है। बट मुझे बहुत खुशी हुई कॉलेज हम सब की है, मेरा तो एक ईमान है, मैंने हमेशा से अपना विजन दिया हुआ है, बल्कि हमारी पार्टी की एक विजन है कि अभी कल ही परसों कुछ दिन पहले जो है मैं एक पार्टी की आयादत के लिए, पार्टी वर्कर्स की आयादत के लिए यहाँ पे गया हॉस्पिटल में, वहाँ पे मेरे हजारे भी थे, मेरे सब थे, मैंने सब के सामने ये एक बात रखा कि खुदा इस हॉस्पिटल को जो है मतलब सही मानों में आप चला लें, मेरे लिए आप मेरे भाई है, जो वही हमारे लिए सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है, खुदा करे वो मेरा भाई है, मेरा चचा है, मेरा हजारा है, जो ज़िम्मेदार होगा, जो हमारे लिए, मैं कहता हूँ ये कॉलेज ये नहीं है कि सिर्फ ये हज़ारों के मोहल्ले में, बेशक इसमें हज़ारों के MPAs ने काम किए, वर्क किए, पैसे इनको जो मतलब बनाने में उनका किरदार है, लेकिन ये हुकूमत की है, हम सब की है, हम सब की जिम्मेदारी है कि इसको जो है मतलब जितना भी मुमकिन हो सके इसके माहौल को, इसकी पढ़ाई के हवाले से, तालीम के हवाले से उसको एक रोल मॉडल बना दें, जिस तरह से आज पूरे कम अज़ कम हॉस्पिटल्स में, पूरे हॉस्पिटल्स में, बलोस्तान के हॉस्पिटल्स में एक तासुर है कि बेनज़ीर भुट्टो हॉस्पिटल जो है टॉप पे जाए, किस हवाले से, वहाँ पे सफाई है, वहाँ पे जो है मतलब काम हो रहा है, वहाँ पे जात है उसमें जो है मतलब वो मेंटेन उसको रखा गया है। तो इसलिए हमारी भी गुजारिश है, प्रिंसिपल साहब से गुजारिश है, सारे मेरे तकी भाई वगैरह जितने भी बैठे हुए हैं, सैदी साहब सब जो है आप मेरे अजीज है, दोस्त है, मैं हमें बहुत ज़्यादा तवक्को है कि आप जो है मतलब इसको अपनी अंतक मेहनत से जो है मतलब इस कॉलेज को एक रोल मॉडल कॉलेज बनाएंगे, कि कहीं पे भी हम अगर बात कर सकें हम कहेंगे कि यार हर वाले से ये कॉलेज जो है रोल मॉडल है, ये पूरे बलूचिस्तान के लिए काबिल तकलीफ है। तो उसी सूरत में बन सकता है कि जहाँ पे डिसिप्लिन सही हो, नज़म सही हो, प्रॉपरली जो है मतलब यहाँ पे क्लासेज लिया जा रहा हो,
यहाँ पे एक नज़म के तहत बाकायदगी से लेक्चर साहिबान प्रोफेसर साहिबान वो आकर यहाँ पे पढ़ाएं। हमें वही अजीज़ हैं जो हमारे बच्चों को, न सिर्फ हज़ारा बच्चों, यहाँ पे जितने भी पढ़ने वाले हैं, खुदा करे पिशन से आए हुए अबुलसान के कोने कोने से, वो हमारे ही बच्चे हैं। वो नहीं है कि भाई अब उस तफरकों को हम ख़त्म करने जा रहे हैं। हम एक बलूचिस्तानी है, हम एक कोजा के बाशिंदे हैं, हम एक इस मुल्क के रहने वाले हैं। हम सब की जिम्मेदारी यही है कि हम जो है मतलब अपने बच्चों का जो है मतलब, मैं अमूमन कहता हूँ कि यार पश्तूनाबाद अगर वहाँ पर गंदगी है तो क्या उसके असरात कोजा पर नहीं पड़ेगा, क्या उसके असरात अलमदार रोड पर नहीं पड़ेगा। तो ज़रूरी यह है कि सफाई सब जगहों पर हो, ज़रूरी हो कि पढ़ाई सब जगहों पर हो, इंट्रक्शन हो, हमारी यूथ आपस में मिले। एनी हाउ थैंक यू वेरी मच। जहाँ तक प्रिंसिपल साहब ने कहा, मैंने अभी प्रिंसिपल साहब से भी कहा कि कुछ चीज़ें जो यकीनी तौर पर मेरे उसमें हैं, मतलब स्पोर्ट्स के सामान अगर अभी आप मुझसे डिमांड करिए मैं अभी देख सकता हूँ, स्पोर्ट्स के सामान, कुछ दूसरी चीज़ें जो रिलेटेड मेरे डिपार्टमेंट से बात है तो मैं उसी वक्त दे सकता हूँ। कुछ चीज़ें जो बजट से रिलेटेड है, अभी बजट भी बनाने, नए बजट बनाने के लिए इस मतलब हमने बहुत ज़्यादा इसको जो है मतलब एक नज़म दी है, एक पटरी पे लाया है। पहले की तरह नहीं है कि ACS के घरों में लोग जाते थे और अपना जो है अपनी स्कीम डालते थे, अब उस तरह नहीं है। वो अब एक लॉन्ग प्रोसेस को तय करके बजट बनाया जाता है और साथ ही साथ जब टेंडर भी होता है वो एक प्रोसेस को तय करके बाकायदा बनाया जाता है। तो हमारी भी कोशिश है कि मेरिट को आगे लाया जाए। कुछ हो सकता है, अभी मैं भी ये नहीं कहूँगा कि भाई यहाँ पे सब चीज़ें हमारी हुकूमत के दौरान ठीक हुआ है, लेकिन एक चीज़ कम अज़ कम इसको कोयटा वाले और ख़ुसूसन हज़ारा कम्यूनिटी, इसको कम अज़ कम उन दिनों में मैंने कहा, कहते आप लोगों ने क्या किया, मैंने कहा क्या किया है, हर तीसरे दिन के बाद चार चार लाशें गिर रही थी यहाँ पे। एक स्वयं को हमने ख़त्म नहीं किया था, दूसरे स्वयं शुरू था, प्रॉपरली हज़ारे फोकस थे। फिरका वाराना दहशत गर्दी मीज़ान चौक में लोग खड़े होकर जो है कुफरी फितरा दिए जा रहे थे, आज तो नहीं हो रहा ना, जब से हम आए हैं नहीं हो रहा ना। तो क्या ये कोई काम नहीं है कि हमने कोयटा को अमन की तरफ ले जा रहे हैं, बलूचिस्तान में अमन ला रहे हैं, ये कोई काम नहीं है? यहाँ पे एक गैर यकीनी सूरत हाल, जिस तरह से यहाँ पे अनसर्टेनिटी थी, यानी खुदा की कसम हमें मालूम नहीं था कि कब किसकी लाश यहाँ पे पहुँचे। इमाम बारगाह नचारी में क्या सूरत हाल थी, स्पोर्ट्स के वालों के साथ क्या हो रहा था, कंदारी इमाम बारगाह के बच्चों के साथ किस तरह से ना रुका, दूसरों को किस बेदर्दी से यहाँ पे मारा गया, दूसरे भी मारे गए, हमारी फोर्सेस भी मारे गए। लेकिन आज कम अज़ कम जब से हम आए हैं, हमारा सबसे बड़ा मुतालबा ये रहा है कि हम नौजवान जो है अपने बच्चों को दें। और बफ़ज़्ल खुदावन आप देखेंगे, हो सकता है कभी कभार जो हालात, खिते की सूरत हाल, हमारे हमसाया ममालिक में जो सूरत हाल में, फिर मैं उसमें नहीं पढ़ना चाहता हूँ, कभी कभार हो सकते हैं कि कोई बदखा, कोई बदबख्त, कोई दूसरे एजेंट जो है वो कोई इकदाम करें, मीज़ान चौक में उसमें हज़ारे भी मारे जाएँ, दूसरे भी मारे जाएँ। लेकिन वो चीज़ नहीं था जो बिल्कुल फोकस किया हुआ था एक ही कम्युनिटी को, और एक ही कम्युनिटी की नस्ल कुशी हो रही थी, वो चीज़ कम अज़ कम ख़त्म हुआ है। और इंशाल्लाह ताला साथ ही साथ दूसरी चीज़ें भी होगा। मुझे याद है डॉक्टर मालिक से मैंने कहा, मुझे आप अमन दे दें, मुझे कोई पैसे नहीं चाहिए, कोई रोड नहीं चाहिए, हम खुद बनाएंगे, कोई स्कूल नहीं चाहिए, कोई कॉलेज चाहिए, मुझे अमन दे दें। आज बफ़ज़्ल खुदावंद के हज़ारा स्टूडेंट्स भी ओपनली आप जा सकते हैं, देख सकते हैं, घूम सकते हैं, शहर के अंदर जो है ज़िंदगी एक रवा दवा है, एक उम्मीद की किरण पैदा हुई है। तो कम अज़ कम इस हुकूमत को ये क्रेडिट तो जाना चाहिए कि यार इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के हवाले से, मैं मुझे याद है आज वही लोग हमारे ऊपर तनकीद कर रहे हैं, फ्लोर ऑफ द हाउस पे वज़ीर दाखिला साहब कहते थे कि यहाँ पे 70 गैंग्स हैं, आज तो कोई नहीं कह रहा है कि 70 गैंग्स हैं। लोगों को उठाया जा रहा था, लोगों से रैंसम लिया जा रहा था, लोगों से पैसे लिए जा रहे थे, लोगों की लाशें मिल रहे था, तो बहुत सारी चीज़ें। अब भी हो सकता है कोई इस तरह का एक दो वाक़ात इस तरह हो जाए, लेकिन मजमूई तौर पर हम देखते हैं कि मजमूई तौर पर हमने अपने इस शहर को, इस सूबे को जो है अमन की तरफ ले जा रहे हैं, तरक्की की तरफ ले जा रहे हैं। क्या ये एक अच्छी एक अच्छी अलामत नहीं है कि आज
सारी दुनिया के यूथ क्वेटा में आ रहे हैं, पहले कौन, हर एक जो है मतलब हेजिटेशन फील कर रहा था, वो क्वेटा में नहीं आते थे। आज बफजल खुदावन यानी 80 के करीब फॉरेन कंट्रीज़ के यूथ यहाँ पे आकर एक अच्छा जेस्टर लेकर, एक अच्छा जो है कॉन्सेप्ट लेकर, एक अच्छा आइडिया सोच लेकर अपने मुल्कों में जाएंगे कि यार हम तो पाकिस्तान में गए थे और साथ ही साथ हम क्वेटा हिंदुस्तान में भी गए, तो वहाँ भी तो अमन था, उनको विजिट भी कराया गया। और आने वाले दिनों में आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला टूरिज़म भी होगा, लोग यहाँ पर आएंगे, सारी दुनिया से हम आएंगे, हम एक अच्छी लाइफ के लिए इंशाल्लाह ताला हमारा मुल्क हमारे सूबे आगे देख रहे हैं, हम जा रहे हैं उसी लाइफ की तरफ जाएंगे। और इसीलिए मैंने कहा कि कमरों की कमी अगर है, कुछ चीज़ें ये है कि यहाँ पे पड़ा हुआ है, ये प्रॉपर्टी है कंटोनमेंट का, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे इस वक्त जो मैं महसूस हो रहा है कि मेरे पास ज़मीन, और बहुत जल्द मैंने अभी कोर कमांडर साहब से मैं मिला भी था, मैं जांच के अंदर था, मैंने कहा मैं आपसे पर्सनली आके मिलूँगा, गुजारिशात यकीनी तौर पर मैं रखूँगा कि ये मेरे मोहल्ले में यहाँ पे जितने भी वो है कम अज़ कम इसको यूटिलाइज़ किया जाए, इसको बजाय बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू के वाले से इसको कॉलेज को दिया जाए, कॉलेज को नहीं दिया रहे तो इसको एक स्पोर्ट्स इवेंट के लिए किया जाए ताकि कॉलेज के बच्चे कम अज़ कम यहाँ पर बेनजीर के साथ जमीन है, बेनजीर जो हॉस्पिटल के साथ भी इसी तरह का जमीन है, कुछ पॉइंट्स यहाँ पे आगा मुझे मालूम है फकर साहब सब हसन आगा भी है, कुछ यहाँ पे खत्ता ज़मीन था मैं उस पर भी बात करने जा रहा हूँ कि खुदारा के कम अज़ कम हम जो है मतलब स्पोर्ट्स कल्चर यूथ के लिए कुछ बना दें यहाँ पर, तो इंशाल्लाह ताला ये भी नहीं है कि पैसे नहीं है, पैसे तो है, और ये पहली मरतबा हुआ है, मैं फिर यहाँ पर एडमिट करता हूँ, ये पहली मरतबा हुआ है, पहले PV2 होता था, हमारे पश्तून बलोच पंजाबी भाइयों का हमेशा से गिला था कि ये MPA जो आते हैं PV2 से, आप अभी PV27 है, वही बैठ रहे हैं, कहते हैं ये लोग जो है सारे पैसे जो है हज़ारा कम्युनिटी में वो करते थे, सिवाय कर्नल इंद्र साहब थे कुछ उन्होंने खर्च किया, लेकिन इस मरतबा कम अज़ कम वो गिला नहीं है। मुझे जमात इस्लामी से भी फ़ोन आता है कि बहुत शुक्रिया, मुझे जमीयतुल्लमा इस्लाम अपोजिशन लीडर जो है मलिक सिकंदर साहब भी कहते हैं बहुत शुक्रिया, मुझे अवामी नेशनल पार्टी के दोस्त भी कहते हैं कि बहुत शुक्रिया, इसलिए कि मैंने रखा हुआ, मैंने उनके लिए जितने भी अगर मैंने छाट चुपेल अपने लिए रखा है, छः चुपेल कम अज़ कम मैंने पश्तून बेल्ट में रखा है, मैं लोहारी मोहल्ला में लेसानी मोहल्ला में भी मैंने रखा है, अलमदार रोड ट्रेन में भी मैंने चुपेल रखा है, तरीन रोड पे मैंने चुपेल रखा है, एक चुपेल वहाँ पे ट्रांसफार्मर उनको चाहिए था जो भी था इंशाल्लाह ताला रोड्स वगैरह वो सब के सामने होगा, कि हमने इस तरह नहीं रखा है कि भाई ये हज़ारा कम्युनिटी का है और हम मैं नुमाइंदा हूँ, मैं इंशाल्लाह नुमाइंदा हूँ, मैं तो अपने हज़ारा कम्युनिटी का भी नहीं कह रहा हूँ, हम कोटा के नुमाइंदे हैं, बिल्कुल कोटा के नुमाइंदे उस दूसर के साथ, इसलिए कमरों के हवाले से अगर आपके इस प्रेमिसेस में अगर कोई जगह है उसको आप हाईलाइट कर दें, मैं बजट में हम नोट कर रहे हैं, फिजा नोट कर लो, स्टाफ की कमी है, आप इसमें अगर हो सकते हैं तो किसी दिन आप तकी साहब कोई एक टीम बना दे, मैं आप प्रॉपरली आके वहाँ पर अपना केस वो कर दें, मैं मिनिस्टर को भी बुलाऊँगा, मेरे और मिनिस्टर के कमरे दो ही हैं, साथ ही सेक्रेटरी को भी बुलाएंगे, जिस दिन आपके लिए मुनासिब हुआ आप इसी हफ्ते में आएंगे, आप आ जाएँ, जो आपके होंगे मैं आपके सामने जो मतलब अपने कमरे में, बल्कि मिनिस्टर साहब को जहमत दूंगा कि आप मेरे कमरे में आए या आप उनके ऑफिस में जाके उनसे बात करेंगे, स्टाफ की जो भी आपकी जो भी उसमें उस हवाले से था, तो मैं मिनिस्टर और सेक्रेटरी को आपके साथ बैठूँगा। आपके पास लाइब्रेरी है, नहीं कोई जगह दूसरे है उसको बड़ा करने के लिए, तो आप उसमें ये चीज़ें आप मुझे एक रिटर्न में वो दे दें ताकि मैं इसे बजट में आप रख सकूँ, ये तो मेरा अपना लाइब्रेरी उसका मसला नहीं होगा इंशाल्लाह ताला, इसमें बुक्स वगैरह जितने थे हम उनको अपग्रेड करेंगे, उनके आपकी लाइब्रेरी के लिए हम अपग्रेडेशन रखेंगे कि इसको अपग्रेड करने के लिए, या कोई इजाफी रूम या कोई जगह आप बता दें सारे दस्त ताकि हम उसको जो है मतलब एक्सटेंड कर दें, बड़ा कर दें, और वो कोई मसला नहीं होगा, मैं सेक्ट्री को यहाँ पे भिजवा भी दूँगा, सेक्ट्री लाइब्रेरी को जो भी आपके तजावजात होंगे, किताब्स वगैरह आपको चाहिए कहाँ से वो किस तरह से होगा वो तो ज़्यादातर टेक्निकल चीज़ें वो हमारे सेक्ट्री को DG को मालूम है इंशाल्लाह, उसको अगर आप जब भी बोलेंगे मैं सेक्ट्री को भिजवा दूँगा, फिलहाल
سیتی صاحب جو مطلب ہو گئے ہوئے وہاں میں چائنا ہے دس دن کا ٹرپ ہے ان کا دو تین دن تو گزر گیا دس دن کے بعد جو ہے آپ جب بھی بولیں گے سیتی صاحب وزٹ کرے گا لائبریری کے والے صاحب کو لائبریری کو دیکھے گا ڈیجیٹل لائبریری دو لائبریریوں کو جو ہم نے ڈیجیٹل بنایا ہوا ہے ایک یہاں پہ یہ لندہ روڈ کا میں نے کہا تھا کہ ان کو بنا دیا ایک جو ہے مطلب جنا روڈ میں جو پاکستان لائبریری ہے اس کو ڈیجیٹل ہم نے کر دیا بولا ہوا ہے آرڈر اس کا ہوا ہے کہ نہیں ڈیجیٹل تیسرا آپ لوگوں کا جو بھی اس میں لوازمات چاہیے وہ اس کو معلوم ہے سیٹی صاحب کو تو ٹیکنیکل ہے صاحب کے کئی سالوں سے لیپ ٹاپ یقینی طور پر لیپ ٹاپ تقسیم بھی ہوا ہے لیکن وہ وزیر اعلیٰ کے تھرو سے ہوا ہے پورے بلوچستان میں ہوا ہے اب بھی آپ کے ہونہار طالب علم کچھ آپ مجھے دو کا چاروں کا کیونکہ ہم ساری کالجز کو کنسیڈر کر رہے ہیں تو آپ کی کالج کو زیادہ سے زیادہ میں یہ کر سکتا ہوں کہ ہر کالج کو اگر میں دو اسٹوڈنٹ کو دوں گا دوسروں کا آپ بچا دوں گا صحیح ہے اس میں آپ ان بچوں کا نام جو ہے ان کا ڈیٹا ہمیں بھجوا دیں چار کے قریب یا پانچ کے قریب آپ اسٹوڈنٹ جو واقعی ڈیزرونگ بچے ہو کوئی کرائیٹیریا ہے امیر بچوں کو زیادہ نہیں ہے جو غریب ہو وہی جن کو جو پڑھنا چاہتے ہیں جو بس اس کو آپ بھجوا دیں گے میں اس کو ان شاء اللہ وہ پھر ہم بلائیں گے شاید وہ ایونٹ بھی شاید ہم یہی پہ اگر ممکن ہوا یا یہی پہ کریں گے یا کسی ہوتے تھے تو لائبریری کے لیے بھی ہم نے کالج کے لیے دو دو لیپ ٹاپ تقریباً ہم نے رکھا تھا پورے بلوچستان کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے کالج کے لیے زیادہ رکھیں زیادہ ہوا تو اسٹوڈنٹس کی حوصلہ افزائی کے لیے اچھا ہے بس کا مجھے کسی دوست نے بھی کہا یا میں نے پہلے بھی پوچھا کیا اتنے سالوں میں بس کا نہیں ہے وہ کہتے بس کا تو پہلے دیتے تھے ہم خود نہیں لیتے تھے میرے خیال میں مجھے تو یہ معلوم ہے اگر بسیں وہاں پہ ہے بسیں وہاں پہ تو یہ چیز آپ نے اس دن جو ہے مطلب منسٹر کے ساتھ اٹھانا ہے کہ بھائی ہمیں بس دے دو ان کے پاس اگر پڑی ہوئی ہے تو میں بھولوں گا میرا انڈرسٹینڈنگ ٹھیک ٹھاک ہے یہ اس طرح بھی نہیں ہے خدا نخواستہ کہ میں یہ کہوں کہ مجھے منسٹروں کے ساتھ جس منسٹری کے ساتھ آپ کا کام ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ میرا اتنا کم از کم وہ ہے میرا اٹریکشن اتنا زیادہ ہے ان کے ساتھ یعنی میری دوستی ہے کچھ ڈپارٹمنٹس میں تو میں کہتا ہوں کہ بھائی اس میں شاید میری بات زیادہ چلے جتنا منسٹر پہ چلتا ہے اتنی چلے گا وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ضرور بلیدی صاحب کو جب بھی آپ چاہیں گے میں یہاں پہ بھی وزٹ کراؤں گا وہاں پہ بھی لاؤں گا اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے کچھ چیزیں اگر آپ کا ہوا تو حاصل کے ساتھ میری بات ہوئی ابھی کہ ایک ٹورنمنٹ بیڈمنٹن سے میں نے تعلق رہا ہے میں خود بھی کھیلا ہوں بیڈمنٹن میں یہ چاہ رہا تھا کہ یہ اگر اس کو چیک کیا جائے کہ اگر یہاں پہ آل پاکستان بیڈمنٹن کوئی ٹورنمنٹ ہو سکتا ہے وہ آنے والے فروری میں جب بھی یہ لوگ چاہے میں ان سے بات کروں گا یہ آل پاکستان ٹورنمنٹ یہاں پہ کر دے اس میں میں چیف گیسٹ جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب کو لاؤں گا پھر اس میں کالج کا بھی جو بھی چیزیں تھا وزٹ کرائیں گے تو یہ ساری چیزیں جو ایک بہانے کے تحت جو ہے مطلب اب اس میں آگے جائیں گے تو بس کا بھی اگر اس میں وہ مسئلہ ہے باقی جس طرح میں نے کہا کہ ہاسٹل کے حوالے سے آپ نے کہا کہ پروفیسر صاحبان کے لیے پتہ نہیں اس میں اس پروفیسر میں کوئی جگہ ہے نہیں ہے اگر ہوا تو میں اپنے سالانہ جو اب اس کو میں تو نہیں کہوں گا یہ ویڈیو بھی ہو رہا ہے ہم نے اس چیز کو ختم کیا کہ ایم پی اے کے فنڈ ہوتے تھے لیکن اس کے باوجود ہماری دسترس میں حکومت ہماری ہے تو ہماری دسترس میں ہے کہ ہم جو ہے اپنی پراپر ایک اماؤنٹ کے تحت اتنے اسکیمات ہم اس کو پروف کر سکیں تو ہمارے ساتھ ایک اور ناانصافی جو ہماری میرے دور میں ہوا ہے کہ میں اپنے بچوں کو اسکالرشپ نہیں دے سکتا کیبنٹ اجلاس میں نے کہا واحد شاید پورے ملک میں ہوں میں نے کہا میرے اس کمیونٹی میں ہزارہ ٹوٹ نہیں کمیونٹی میں نے کہا باقی میرے وہاں پہ بھی پشتون بیلٹ میں بھی کوئی جگہ نہیں مل رہا ہے میں کہتا ہوں کہ بھائی مجھے جگہ دو میں تاکہ اسکول بنا دوں تو میں واحد آدمی تھا میں نے کہا اسکول مجھے نہیں چاہیے کالج بھی مجھے نہیں چاہیے اب میرے بچوں کے لیے اسکالرشپ تو کم از کم فری کر دو اس کو اوپن کر دو اس لیے بہت سارے غریب بچے پڑھنا چاہتے ہیں کراچی اسلام آباد لاہور یہاں پہ بھی اپنا فیس بیوٹمس میں ایون اپنا فیس ادا نہیں کر سکتے لیکن بدقسمتی سے جو ناانصافی ہمارے دور میں ہمارے ساتھ ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے پیشروؤں نے اس کا صحیح استعمال نہیں کیا ہم سے پہلے ایم پی ایس نے صحیح استعمال نہیں کیا لوگ اس کے خلاف ہائی کورٹ میں گئے ہائی کورٹ نے وہ ثوابدیدی اختیارات ایم پی ایس سے لے لیا
अब हम कोशिश कर रहे हैं कि किसी सूरत में कम से कम एक यूथ, एक गरीब बच्चा जो पढ़ना चाहते हैं, जिसका हक बनता है, मैं उसका फीस तो कम अज़ कम अदा कर सकूँ। और अभी आप पावर कर ले लाहौर में, दूसरे में, मैं कल भी लेते बच्ची की जो है मैंने फीस यहाँ से मैं बढ़ रहा हूँ, अपनी तनख्वाह से बढ़ रहा हूँ। लेकिन वो ये नासाफ़ी भी हमारे साथ हुई कि हम जो है मतलब स्कॉलरशिप नहीं दे पा रहे हैं। तो इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि ट्रांसपेरेंसी उसमें हो। और मैं एक दूसरा यहाँ पे आप सारे प्रोफेसर साहिबान बैठे हुए, पता नहीं मैं जिस बात में था जो भी था, एक बुरा आदमी मैं नहीं कहूँगा कि किस मेरी परेशानी थी, बस खत्म। एक बुरा आदमी आके मेरे साथ, खुदा की कसम की आंखों में, मेरी कसम उठा रहा हूँ, आंखों में नमी थी, यानी बहुत ज़्यादा। मैंने उसको बिठाया, मैंने कहा बताओ मुझे, कहते मैंने वो काम किया, मैंने बेटी की शादी करके अपने बेटे के लिए पैसे दिए कि इसको अपॉइंट करें, बेटी की शादी करके, यानी उनकी कोई खुशी